हेलो फ्रेंड, आज मैं आपको बताऊंगा इलेक्ट्रोड के बारे में। जैसे मैंने यहाँ एक एग्जांपल लिया है E8018B2। इसका मतलब क्या होता है मैं आपको बताऊंगा। नंबर से आपको सब इसके बारे में पता चल जाता है। सबसे पहले क्या रहता है नंबर। जैसे यहाँ लिखा है ई का मतलब होता है इलेक्ट्रोड। उसके बाद आपका नंबर देखिए, जैसे यहाँ लिखा है 80। पहले 2 डिजिट को ले लीजिए। वो क्या होता है, आपका मिनिमम टेंसिल स्ट्रेंथ रहता है। अगर आप वेल्डिंग करते हैं इस रॉड से तो इसका मिनिमम टेंसिल स्ट्रेंथ कितना रहता है आपको पहले 2 नंबर से पता चल जाएगा। अगर यहाँ आपका पहला 280 है तो इसका मिनिमम टेंसिल स्ट्रेंथ रहेगा 80,000 LB पर स्क्वायर इंच। अगर आपका नंबर यहाँ रहता है 70 तो इसका टेंसिल स्ट्रेंथ रहता 70,000 LB पर स्क्वायर इंच। इसके बाद देखिए जो नंबर रहता है यहाँ जैसा है 1। इसका मतलब क्या होता है कि आप किस पोजीशन में वेल्डिंग करने से वो सेटिस्फैक्ट्री आपको वेल्डिंग देता है। जैसे मेरा यहाँ नंबर है 1, तो इसका मतलब होता है आप किसी भी पोजीशन में वेल्डिंग करने से ये सेटिस्फैक्ट्री वेल्डिंग देगा। मतलब फ्लैट पोजीशन, वर्टिकल पोजीशन, हॉरिजॉन्टल या ओवरहेड, किसी पोजीशन में आप वेल्डिंग कर सकते हैं। यहाँ अगर 1 के बदले में 2 रहता तो इसका मतलब रहता कि आप फ्लैट पोजीशन या हॉरिजॉन्टल फिलेट में सिर्फ वेल्डिंग कर सकते हैं। अगर इसमें नंबर रहता है आपका 3 तो इसका मतलब रहता है कि आप फ्लैट पोजीशन में वेल्डिंग कर सकते हैं। इसके बाद जो नंबर रहता है यहाँ जैसे मेरा है 8, ये नंबर बताता है कि इसमें आपका कौन सा टाइप का कोटिंग है, आपका वेल्डिंग करंट कितना लेना चाहिए। वेल्डिंग करंट के बारे में बताता है। यहाँ मेरा नंबर 8 है। यहाँ 8 नंबर रहता है। यहाँ अगर मान लीजिए 0 रहता तो इसका मतलब रहता है आपका लो हाइड्रोजन DC रिवर्स पोलैरिटी। अगर यहाँ नंबर रहता 1, 2 या 3, इसका मतलब रहता नॉट लो हाइड्रोजन ACDC रिवर्स पोलैरिटी। अगर आपका नंबर रहता 4 या 7 तो इसका मतलब रहता नॉट लो हाइड्रोजन। अगर यहाँ नंबर रहता 5 तो रहता इसका मतलब होता लो हाइड्रोजन। यहाँ